إن الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد ہر قسم کی تمام تعریف اللہ خالق کائنات بے شمار درود و سلام امام الانبیاء رحمت للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد آج ہمارے معاشرے میں ایک بیماری بہت زیادہ عام ہو چکی ہے اور وہ ہے دوسروں کو طعنے دینا، برا بھلا کہنا، دوسروں میں عیب نکالنا۔ اس چیز میں آج ہمارے لوگ ماہر ہو چکے ہیں۔ جہاں بیٹھیں گے اور کوئی بات نہ ہو دوسروں میں عیب نکالنا شروع کر دیں گے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نافرمانی بھی ہے اور یہ جہنمیوں کے کاموں میں سے بھی ایک کام ہے۔ طعنا دینا دوسروں کو، تم ایسے ہو، تم ایسے ہو، تمہارے اندر یہ عیب ہے، یہ دونوں چیزیں بالکل قریب قریب ہیں، اور اسی لیے اللہ رب العالمین نے ان دونوں کو اکٹھا ذکر کیا۔ سورہ الہمزہ آخری پارے کی ایک سورت ہے، اللہ رب العالمین اس میں ارشاد فرماتے ہیں وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةِ اللُّمَزَةِ، ہلاکت ہے۔ ویل کا مطلب ہلاکت ہے، اور بعض علماء نے اس کا ترجمہ کیا بڑی ہلاکت ہے، اور بعض مفسرین ویل کے بارے میں لکھتے ہیں کہ جہنم کی ایک گہری کھائیوں میں سے ایک کھائی کا نام ہے، یا جہنم کی بالکل آخری جو تہہ ہے وہ ویل ہے۔ ویل لکل ہمزہ لمزہ، ہر طعنہ دینے والے اور عیب نکالنے والے کے لیے جہنم ہے، ہلاکت ہے، بڑی ہلاکت ہے، اور یقیناً یہی سب سے بڑی ناکامی ہے کہ بندہ اس کی آخرت برباد ہو جائے، وہ جنت کے راستے کی طرف جانے کے بجائے جہنم کے راستے پہ چل پڑے۔ جیسا کہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ فَقَدْ فَاز، کہ جو جہنم سے بچ گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ تو طعنے دینا، عیب نکالنا، ہر وقت دوسروں کی برائیاں کرتے رہنا، یہ کام جہنم میں لے کے جانے والا کام ہے۔ ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددہ، اب ایک اور برائی گنوائی یہاں پہ اللہ رب العالمین نے، اور آیات کا آپس میں جو تعلق ہے، جو ربط ہے، وہ یہ بات سمجھاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے یہاں پہ انداز بھی یہ بات سمجھا رہا ہے کہ الذی جمع مالا وعددہ، اس کے لیے بھی ہلاکت ہے، اور جو عیب نکالنے والے ہیں، دوسروں کو طعنے دینے والے ہیں، ان میں سے اکثر کون سے کون لوگ ہوتے ہیں؟ الذی جمع مالا وعددہ، مال کرتے ہیں، گنتے ہی رہتے ہیں، بخیل، کنجوس، کسی غریب پہ کو خرچ نہیں کرنا، بس مال ہی گنتے رہنا۔ اور جو اس مزاج کے لوگ ہوتے ہیں کہ پیسہ بس جمع کرتے رہیں جمع کرتے رہیں، ان کی سوچ کیا ہوتی ہے؟ الذی جمع مالا وعددا یحسب ان مالہ اخلدا، وہ یہ سمجھتا ہے ان مالہ اخلدا، کہ اس کا مال اس کو ہمیشہ رکھے گا۔ ایسے لوگ، ان کا مزاج یہ بن جاتا ہے کہ ہم جس حالت میں ہیں، ہمارے پاس مال ہے،
हमारे पास ताकत और कुव्वत है, दुनिया की आसाइशें हैं, हम हमेशा ऐसे ही रहेंगे, उनका ये गुमान बन जाता है, उनका ये उनकी ये सोच बन जाती है। यहसबु अन्नमा लहु अखलदा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सोच को यहाँ पे वाज़े किया और क्या फरमाया कि वो ये समझते हैं कि उनका माल उनको हमेशा रखेगा यहाँ पे, माल की वजह से इसी हालत में रहेंगे। लेकिन जब ये किसी की सोच बनती है तो वो बंदा भूल जाता है कि अगर माल ने दुनिया में बाकी रखना होता या ताकत और कुव्वत ने उसको बाकी रखना होता, इन जाहिरी असबाब की वजह से बंदा अच्छे हालात में उसने रहना होता, तो अगर पुरानी बातों में से देखें, तारीख को देखें, तो हामान वजीर था, कारून माल दौलत थी, फिरौन अपने आप को खुदा मनवाने वाला बादशाह और फिरौन अपने आप को रब मनवाता था, कहता था अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। कहाँ गई उनकी बादशाहतें और कहाँ गई उनकी ताकतें और कहाँ गई उनकी वजारतें और कहाँ गया कारून का माल और दौलत, हर चीज़ ख़त्म हो गई और वो खुद भी दुनिया से चले गए। माल और दौलत, ताकत और कुव्वत ये बंदे को बाकी रखने वाली नहीं होती। आज हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं, माल और दौलत वाला बंदा अगर उसने हमेशा अच्छे हालत में रहना होता तो ऐसे मालदार दुनिया में मौजूद हैं, चाहें तो पूरे के पूरे हॉस्पिटल ही खरीद लें, लेकिन क्या वो बीमार नहीं होते? क्या उनको मौत नहीं आती? आज तो सोशल मीडिया का दौर है, हर खबर दुनिया के एक कोने से चलती है और सेकंड्स में दुनिया के दूसरे कोने तक पहुंच जाती है। आज लोगों के हालात कैसे हैं? आज बादशाह है तो कल उस पर वो दिन आता है, 40-40 साल आज के दौर में हुक्मरानी करने वाले लोगों से डर के बिलों के अंदर छुपने पे मजबूर हो जाते हैं। तो ये माल और दौलत, ये ताकत और कुव्वत, ये मुलाजमत या कारोबार, ये सब आर्जी चीज़ें हैं, और इससे भी बढ़ के ये दुनिया की जो ज़िंदगी है ये भी आर्जी है, ख़त्म होने वाली है, पता ही नहीं चलता। रोज़ लाखों की तादाद में दुनिया में लोग मरते हैं, कुछ बीमार भी होते हैं और कुछ जो है उनको कोई बड़ी बीमारियां भी होती हैं, लेकिन ऐसे भी तो होते हैं कि जो सेहतमंद होते हैं, यकायक अचानक मौत आती है, सांस निकल जाती है, रूह परवाज कर जाती है। क्या हम अपने आप को ऐसा समझने लग गए हैं? नहीं, हमने भी दुनिया से जाना है और वक़्त थोड़ा ही है, मौत ने आके रहना है। और मौत ये नहीं देखती कोई मालदार है, पैसे वाला है, कोई ताकत और कुव्वत वाला है, मौत ये नहीं देखती कि किसी का जो है उसके पास कुर्सी कैसी है, उसके पास ओहदा कैसा है, उसके अहलो अयाल कितने हैं। मौत ये दुनियावी सारी ताकतें इनको नहीं देखती। जब मौत ने आना है, आके रहना है और उसने दुनिया से उसको ले जाना है। यह सबू अन्ना मालहू अखलदा। आइए दोबारा से आयात का तर्जमा सुनते हैं। वैलुल लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ा, हलाकत है उस बंदे के लिए, ताने देने वाला है, ऐब निकालने वाला है, और अल्लज़ी जमा मालहु अददा, माल इकट्ठा करने में लगा हुआ है, हर वक़्त उन्हीं को बस गिनने में लगा है, जमा करने में, कंजूसी और बखीली उसके ऊपर इंतहा है। और जब कोई ऐसा होता है तो दिलों की और बीमारियां भी उसमें आ जाती हैं, फिर हसद आ जाता है, फिर निफाक आ जाता है,
कमीनगी उसमें उतर आती है। यहसब अन्न मालहु अखलदा, वो अपने इस माल को और ताकत को और दुनिया के नशे में दुत हो के कहता है कि ये मेरी चीज़ें मेरे पास ऐसे ही हमेशा रहेंगी, हालांकि हर उरूज को जवाल होता है। अगर दुनियावी लिहाज से जवाल ना भी आए तो मौत उसको आ लेती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके बाद मज़ीद इरशाद फरमाते हैं कि ये जिन लोगों की ये सिफात हैं क्या अंजाम होगा। कल्ला लयुंबदन फिल हुतमा, कि ये इनका ठिकाना हुतमा है, इनको उसमें हुतमा में फेंक दिया जाएगा। हुतमा क्या चीज़ है? उर्दू का लफ्ज़ तो है नहीं है। वमा अदराका मल हुतमा, तुम्हें क्या पता ये हुतमा क्या चीज़ है? नारुल्लाहिल मुकदा, ये अल्लाह ताला की अल्लती तत्तलियु अलल अफ़ईदा, ऐसी आग है कि जो दिलों के अंदर छुपी हुई जो बीमारियां हैं, निफाक है, बेईमानी है और जो बुखल है और जो दीगर छुपी हुई बीमारियां हैं, इन बीमारियों के ऊपर की भी उसको पहचान है। और बाज़ मुफस्सिरीन ने इसका ये माना किया है कि दुनिया में आग के साथ क्या मामला है बंदे का। अभी आग उसके दिल तक पहुंचती नहीं है, बंदे का सांस निकल जाता है, लेकिन जहन्नम में मौत तो आनी नहीं है, आखिरत में तो मौत नहीं है। जो जहन्नम में जाएगा हमेशा रहेगा, और जो जन्नत में जाएगा जन्नत में हमेशा रहेगा। हाँ, कुछ लोग ऐसे हैं कि जो जहन्नम में जाएंगे और अपने गुनाहों को भुगत के फिर वापस जन्नत में पहुंच जाएंगे, ये अलहदा मौजू है। लेकिन जहन्नम में मौत नहीं आएगी। अल्लती तत्तलियु अलल अफ़ईदा, बाज़ मुफस्सिरीन ने इसकी ये तफसीर की है कि वो आग दिल तक पहुंच जाएगी, मौत फिर भी नहीं आएगी, जिस्म को अंदर तक जला देगी और फिर सिर्फ जलाएगी नहीं बल्कि अल्लाह ताला मज़ीद क्या इरशाद फरमाते हैं कि ऐसी आग होगी, इन्नहा अलैहिम मुसदा फी अमदिम मुमद्ददा, बड़ी बड़ी दीवारें होंगी, बड़े बड़े सुतून होंगे और उसके अंदर ये बंद होंगे और आग में जलेंगे, रास्ता नहीं होगा, ना तो कोई खिड़की होगी और ना ही कोई दरवाज़ा होगा, बल्कि उसमें जलेंगे, मौत भी नहीं आएगी, कैसी वो तकलीफ होगी। तो ये बीमारी अगर मेरे या आपके अंदर मौजूद है, सुनने और सुनाने वालों के बीच में मौजूद है, तो अपने आप को इस बीमारी से बचा लें। ताने देना दूसरों को, ऐब निकालना, ताने देना, ऐब निकालना, कंजूसी, बखीली, अगर ये बीमारी हमारे अंदर मौजूद है तो हम इस बीमारी को अपने अंदर से निकाल के बाहर फेंकें। और अगर हमारे किसी अजीज़ दोस्त में ये बीमारी मौजूद है तो हम उस तक ये पैगाम पहुँचाएँ, इस आयत का तर्जमा पहुँचाएँ, ये सूरत उसको सुनाएं ताकि उसकी इस्लाह हो सके। बहुत सारे लोग, बहुत सारे हमारे भाई जो दूसरों की इस्लाह करना चाहते हैं तो इस्लाह कैसे करते हैं, उनको ताने देते हैं, और तू ऐसा है, और तू ऐसा है, और तेरा बाप ऐसा था, वो फलां ये मामला है, तेरे अंदर ये चीज़ है। नहीं, प्यार से, मोहब्बत से, इस्लाह करने के अंदाज़ में, दिल के दर्द के साथ दूसरे में उसकी खामी उसको बताएं, उसकी बीमारी उसको बताएं, और फिर उसका नतीजा देखें।